بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پرائم اختلاف رائے کے ساتھ میں افتخار کاظمی۔ آرمی چیف کراچی پہنچے، انہوں نے ایک خطاب کیا، بڑا خطاب تھا، بڑا پیغام تھا۔ کن لوگوں سے انہوں نے خطاب کیا، پیغام کیا تھا، وہ آپ کو بتائیں گے۔ اس کے علاوہ شہباز شریف کا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب ہے، بڑی دھوم ہے۔ اسرائیل کی بربریت کے خلاف پاکستانی وفد نے احتجاج جنرل اسمبلی سے واک آؤٹ کیا۔ غزہ اور لبنان میں اسرائیلی جارحیت پر پاکستان کا احتجاج دنیا کو بھا گیا۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کی اسلام آباد میں چڑھائی کو روکنے کے لیے رینجر بلا لی گئی ہے، اور رینجر کی کئی کمپنیاں اٹک پل سمیت کئی اہم مقامات پر لگا دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستیں دینے سے انکار کر دیا ہے، اور سپریم کورٹ سے وضاحت پر وضاحت مانگ لی ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب لگتا یوں ہے کہ ذہنی دباؤ کا شکار ہے، بلکہ خود بھی ذہنی مریض بنتے جا رہے ہیں، تو اسی لیے انہیں اب دوسرے لوگ ذہنی مریض نظر آنے لگے ہیں، اس پر بات کریں گے۔ اس کے علاوہ ایک معروف صحافی کو مذہبی تنظیم کی جانب سے دھمکیاں مل رہی ہیں، اور ایک بڑے اہم عہدے پر لیفٹیننٹ جنرل کی تعیناتی ہو گئی ہے، اور ان کی تعیناتی سے چند لمحے قبل ایک اہم جج جن کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ چھٹیوں پر چلے گئے، تو ان کا کیا کنیکشن ہے وہ آپ کو بتائیں گے۔ بڑی اہم خبریں ہیں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں، آرمی چیف جنرل آصف منیر نے کراچی میں بزنس کمیونٹی سے خطاب کیا۔ تو آرمی چیف جنرل آصف منیر نے یہ کہا ہے کہ معاشرے میں مایوسی پیدا کرنے کی کوشش کرنے والوں کو شکست ہو گئی ہے۔ اب یہ کون سی بزنس کمیونٹی ہے؟ یہ کراچی کا وہ مافیا جو سٹاک کا سٹا کھیلتا ہے، جو ڈالر کے ریٹ طے کرتا ہے، جو کرنسی میں دو نمبری کرتا ہے، اور اس کے علاوہ سیاسی جماعتوں کو فائنینس کرتا ہے، جنرلوں کے ساتھ دوستیاں کرتا ہے۔ باقاعدہ ایک بہت بڑا گینگ ہے جو کہ کراچی کا تاجر مافیا کہلاتا ہے۔ تو ایک کاروباری مافیا کے لوگ آج آرمی چیف کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، جن کو جنرل سید آصف منیر یہ بتا رہے تھے کہ تمہارا شہزادہ شکست کھا چکا ہے، اس کا چیپٹر کلوز ہو چکا ہے، تمہاری سرمایہ کاری ڈوب چکی ہے۔ جو آرمی چیف نے کہا، میں اس کا ترجمہ کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، جو میں سمجھا اس پیغام کا مطلب، جو میں نے ڈاٹ ملائے ہے کہ اس کاروباری کمیونٹی میں جس کو بڑے عرصے سے فوج نے لفٹ نہیں کرائی، اس سے پہلے جنرل باجوہ کے وہ بغل بچے بنے ہوئے تھے، ان کے چمچے بنے ہوئے تھے، ان کے کہنے پہ ٹیلی ویژن چینلوں میں سرمایہ کاری کرتے تھے، نئے نئے ٹیلی ویژن چینل لانچ کرتے تھے، پی ٹی آئی کو انہوں نے الیکشن کے اندر بھاری سرمایہ فراہم کیا، تو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے سننے میں عمران خان کا ساتھ دینے والے، اور بعد میں اسٹیبلشمنٹ کے مد مقابل سرمایہ کاری کرنے والے گینگ کو آرمی چیف خطاب کر رہے تھے۔ اب یہ سارے کاروباری کمیونٹی کے لوگ ایسے نہیں ہیں، لیکن چند ایک تو ایسے ہیں جن کا نام میں اور آپ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، جن کے پیٹ بڑے ہیں، جن کی داڑیاں پیٹ کے اندر بھی ہیں اور باہر بھی ہیں۔ تو ان کو آج انہوں نے کلیئر طریقے سے بتا دیا کہ ریاست کے ساتھ اب مذاق بند کر دیں، اور جس گھوڑے پر تم نے داؤ کھیلا تھا وہ گھوڑا لنگڑا ہو چکا ہے، وہ ہار چکا ہے، اور تم نے جو دولت کے بل بوتے پر پاکستان کے ساتھ مذاق کیا، یعنی پاکستان کو دیوالیہ بنانے کی کوشش کی، تحریک انصاف کو اگر بنیادی طور پر کسی نے فائنینس کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پاکستان کی سالمیت کے ساتھ اس نے کھیلا ہے، کیونکہ یہ وہ جماعت ہے جو کہ اقتدار میں آنے کے بعد پاکستان کے تین ٹکڑے ہونے اور دیوالیہ ہونے کے نہ صرف خواب دیکھتے تھے بلکہ دعوے کرتے تھے، اور ایک تو دعویٰ بہت بڑا یہ کرتے تھے کہ پاکستان کے جو عوام ہیں وہ گھروں میں گھس کر لوگوں کو ماریں گے۔ تو یہ خواب ان کے پورے نہیں ہوئے، یہ سارے خواب چکنا چور ہو چکے ہیں۔ تو اسی لیے جنرل آصف منیر نے کہا ہے کہ اجتماعی کوششوں سے وہ شکست کھا چکا ہے۔ تو اجتماعی کوششوں کا مطلب یہ کہ بہت ساری طاقتوں نے مل کر پاکستان میں جو فتنہ فساد اور انتشار کی جو کوشش تھی اس کو ناکام بنا دیا ہے۔ تو یہ جو باجوہ صاحب کے اگل بغل میں لوگ گھومتے تھے، بہت بڑے بزنس مین ہیں، ان کا اسٹاک مارکیٹ میں ایک دفعہ بہت بڑا اسکینڈل ہوا تھا، اربوں روپے اسٹاک مارکیٹ سے نکال لیے گئے تھے، اس میں انہوں نے اربوں کھربوں روپے کمائے تھے، اور اسٹاک مارکیٹ پر ان لوگوں کا بڑے عرصے تک جو ہے وہ غلبہ رہا۔ اب اسٹاک مارکیٹ ان کے دسترس سے نکل گئی ہے، اور پھر یہ سیاسی جماعتوں کو بڑے بڑے چندے دے کر اپنے کام کراتے تھے، اور پھر آرمی ہاؤس میں بیٹھ کر پالیسیاں طے کرتے تھے یا کرواتے تھے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف کے خلاف مل کر محاذ کھولا، پروپوگنڈا کیا، اس پروپوگنڈے کو فائنینس کیا، اور کراچی میں پی ٹی آئی کو سیٹیں دلانے کے لیے فوج کے ساتھ انہوں نے جو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ تھی ساز باز کی،
और आज आर्मी चीफ ने उन्हें बताया कि तुम्हारा जो लाडला है वो मुल्क को कंगाल करना चाहता था, और आज ही क्यों गए आर्मी चीफ और आज ही उन्होंने सब कुछ क्यों बयान किया बिजनेस कम्युनिटी के साथ, क्योंकि आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। पाकिस्तान का IMF के साथ माहिदा हुआ और पाकिस्तान के ख़जाने में $1 अरब से ज़्यादा रकम ट्रांसफ़र भी हो गई है, ये पहली किस्त आ गई है। तो पाकिस्तान की ना सिर्फ सांस में सांस आई है बल्कि ये वो एफर्ट है जो पिछले कई माह से की जा रही थी, और पाकिस्तान को IMF से $7 अरब का कर्ज़ा मिलने से पाकिस्तान कोई मौशी तौर पर खुशहाल नहीं हो जाएगा। IMF जब किसी मुल्क के साथ माहिदा करता है तो उसका मतलब ये कि उसको उस मुल्क से रिकवरी का पूरा पूरा चांस है, मुसबत इशारे है। तो फिर जो दुनिया के दीगर कारोबारी इदारे होते हैं और ममालिक भी, इवन सऊदी अरब, UAE और चाइना ने पाकिस्तान के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है वो IMF के माहदे के साथ मशरूत कर रखी थी। अब पाकिस्तान को अगले चंद दिनों में 20 से 25 अरब डॉलर आने की तवक्को है इन्वेस्टमेंट की शक्ल में। तो फिर बनता है उस कारोबारी तबके को जाकर ये बताना कि तुम जो पाकिस्तान के अंदर धंधे करते हो एक नौकरी भी क्रिएट नहीं करते और महज जो है वो चाय की प्याली में तूफान बरपा करके अरबों रुपए कमाते हो, अब तुम्हारा धंधा बंद हो गया। डॉलर की जो रेट है वो स्टेबल हो चुका है, रुपए को स्ट्रॉन्ग कर दिया गया है, पेट्रोल की कीमत नीचे आ रही है, इन्फ्लेशन भी नीचे आ गई है, मौशी इंडिकेटर सारे पॉजिटिव है। तो आज जाके उनको बताना तो बनता है ना जिनकी वजह से सब कुछ हुआ था। तो कराची की वो बिजनेस कम्युनिटी, नॉट ऑल, वो बिजनेस कम्युनिटी जिन्होंने पाकिस्तान के हालात खराब करने में और अपने जो कहते हैं ना अपनी बोटी के चक्कर में पूरा बकरा ज़िबा करने की कोशिश की, उनको आईना दिखाना बड़ा ज़रूरी था। तो आर्मी चीफ की बड़ी बाकमाल तकरीर थी, उन्होंने को लंबी चौड़ी इसके अंदर इशारे नहीं किए, लेकिन एक जुमला उन्होंने कह दिया और फिर बता दिया कि पाकिस्तान के पास बेपनाह वसाइल और सलाहियतें हैं और मुख्तलिफ शोबों में तरक्की के लिए नुमाया सलाहियत भी मौजूद है। तो अब हमें दुनिया के अंदर अपना जायज़ मुकाम हासिल करना चाहिए, और ये पहली इंटरेक्शन है मुझे लगता है इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग के जिसमें आर्मी चीफ जो है वो चीफ मिनिस्टर सिंध के साथ जो है वो आमने सामने है। वो उस किस्म की तकरीबात में जाते नहीं, लेकिन चूंकि कराची की कारोबारी बरादरी के साथ मुलाकात ज़रूरी थी, उन्होंने बताना ज़रूरी था कि पाकिस्तान बैक ऑन ट्रैक जेंटलमैन। और दूसरी बड़ी जो डेवलपमेंट हुई वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान की आज तकरीर थी कौम मुत्तहिदा में। उस तकरीर का बहुत से लोगों का इंतज़ार था, कुछ लोगों को इस बात का इंतज़ार था कि पाकिस्तान की जो पॉलिसी है उसको क्रिटिसाइज़ कर सके, कुछ ये देखना चाहते थे कि पाकिस्तान इसराइल की आंखों में आंखें डालता है या नहीं डालता, और कुछ ये देखना चाहते थे कि इसराइल का दोस्त कौन है, वो जिसके लिए इसराइली अखबार में कंपेन चल रही है, या वो जो कि इसराइली वज़ीर आज़म की तकरीर के दौरान उनको टाटा बाय बाय कहे बगैर उठ के चल दिए और उनको एक शटअप कॉल दी। तो पाकिस्तान ने एक बड़ा अच्छा काम किया कि फ़लस्तीन के अंदर जो जारहियत हो रही है, फ़लस्तीनियों पर जुल्म हो रहे हैं, उसके बारे में कैटेगरिकली दुनिया को बता दिया कि जो इस जुल्म पे खामोश है वो भी जालमों में शामिल है। और इसराइली वज़ीर आज़म की तकरीर के दौरान पाकिस्तानी वफद ने बायकॉट किया, उठकर चल दिए, और ये एक और बड़ा मैसेज था, बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज था। वैसे तो जब वो नेतन्याहू तकरीर करने आए तो ऑलमोस्ट हॉल हाली हो गया था, पहल पाकिस्तान ने की जब पाकिस्तानियों ने बाहर का रास्ता पकड़ा। शबाशु की तकरीर के फौरन बाद नेतन्याहू की तकरीर थी और उसकी तकरीर को कुछ सुनना नहीं चाहता। तो पाकिस्तान ने बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया, इसराइल को बता दिया कि तुम्हारी हमारी कोई दोस्ती नहीं है। तो जो लोग भी हुकूमत के हवाले से ये प्रोपोगंडा करते हैं, फेक प्रोपोगंडा के जी हुकूमत बड़ी इंटरेस्टेड है इसराइल के साथ दोस्ती करने में, आर्टिकल वो इमरान खान के हक में लिख रहे हैं और इमरान खान को अपना दोस्त करार दे रहे हैं, और दोस्त कौन है जी, हुकूमत शहबाज शरीफ नवाज शरीफ। तो ये प्रोपोगंडा उसका भी आज बहुत बड़ा तोड़ हुआ है। अकौम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में शहबाज शरीफ साहब ने फ़लस्तीन का बड़ा शानदार मुकदमा पेश किया। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीनी रियासत कायम की जाए जिसका कैपिटल बैतुल मक़दस हो, फौरी तौर पर फ़लस्तीन को अकवाम मुत्तहिदा का रुकन तस्लीम किया जाए। हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के एहतजाज का बंदोबस्त कर लिया, डंडे सोटे मंगा लिए हैं, और तो अटक पुल पर जो है वो गंडापुर के इस्तकबाल के लिए नीम फौजी दस्ते तैनात कर दिए गए हैं। तहरीक इंसाफ ने 28 सितंबर को रावलपिंडी में एहतजाज का मनसूबा बना रखा है और उसके लिए KPK से काफिले तैयार किए जा रहे हैं, मुसल्ला दस्ते तैयार किए जा रहे हैं। तो
इस खतरे से निपटने के लिए पंजाब हुकूमत ने 2 रोज़ के लिए ज़िला रावलपिंडी और ज़िला अटक में रेंजर तैनात कर दिया है। रावलपिंडी में रेंजर की 4 कंपनियां लगाई गई हैं, जबकि ज़िला अटक में रेंजर की 2 कंपनियां तैनात की गई हैं। इसके अलावा पुलिस ने लियाकत बाग रावलपिंडी का कंट्रोल संभाल लिया, उसे सील कर दिया है। पीटीआई ने लियाकत बाग में एहतजाज का ऐलान कर रखा था, तो रावलपिंडी डिवीजन में 2 दिन के लिए दफ़ा 144 नाफज है। सूबाई महकमा दाखिला की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक रावलपिंडी के तमाम अजला रावलपिंडी अटक जेलम और चकवाल में 28 और 29 सितंबर को दफ़ा 144 जो है वो नाफज रहेगी और इन दोनों डिवीजन में हर किस्म के सियासी इज्तम धरने जलसे मुजाहरे एहतजाज और दीगर सरगर्मियों पर पाबंदी होगी। इसके अलावा असलाह रखने और असले की नुमाइश की भी ममानत कर दी गई है। रेंजर की 6 कंपनियां तैनात की जा रही हैं। महकमा दाखिला के मुताबिक हथियारों से लेस शरपसंद अनासर का रावलपिंडी आमद का अंदेशा है। अमन अमान के क्याम के लिए दफा 144 लगाई जा रही है। तो ये मैंने आपको पिछले भी ब्लॉग में बताया था कि तहरीक इंसाफ ने प्लान कर रखा कि केपीके से हज़ारों लोगों को लेकर वो इस्लामाबाद की तरफ रुख करेंगे। तो एक पूरा प्लान उन्होंने कर रखा है कि एक सॉलिड हमला जो है इस्लामाबाद के ऊपर किया जाए और इस्लामाबाद के दरों दीवार हिला दिए जाएं, और अगर लोग पहुंच गए इस्लामाबाद के अंदर तो फिर जीएचक्यू का रुख किया जाए। उसके पेश नज़र पंजाब हुकूमत ने खासे इकदाम कर लिए। अली बिन गंडापुर ने यह ऐलान किया, वो कहते हैं लाहौर तो बहुत दूर था, फासले पर था, रावलपिंडी करीब है, मैं बड़े आराम से रावलपिंडी पहुंच जाऊंगा। अली बिन गंडापुर साहब जो है वो हीले बहाने लगाते रहते हैं, कल भी उन्होंने कोई ना कोई बहाना लगाना है, तो उससे पहले ही रेंजर तैनात हो गया, तो ये बहाना उनके लिए काफ़ी है कि हमें वहाँ से निकलने नहीं दिया गया। इसके अलावा इमरान खान साहब जेल में रोज़ाना कोई ऐसा बयान दे देते हैं कि जिससे उनकी जो कैफियत है उसके बारे में ये खदशा पैदा हो गया कि वो शायद ज़हनी तवाज़ुन खोते जा रहे हैं। वैसे तो उनकी अडयाला जेल में कैद को 1 साल मुकम्मल हो गया है। ज़राए कहते हैं कि 365 दिनों में उनके 180 से ज़ायद जेल ट्रायल हुए हैं। पार्टी रहनुमा और वकला से उनकी 100 मुलाकातें हैं। 1000 घंटे वो अदालत में उन्होंने गुजारे और इसी तरह 90 दिन कैद तरहाई में भी गुजारे हैं। इन 365 दिनों में वो कभी बीमार नहीं हुए, हालांकि उनके दर्जनों चेकअप हो चुके हैं। वो खास साहब जो है वो उनको 3 मरतबा जो है वो वीडियो लिंक के जरिए भी पेश किया गया। उन्हें 3 मुकदमात में सजाएँ सुनाई गई है और 365 दिनों में उनको 1 बार भी बुशरा बीबी से तनहा मुलाकात का मौका नहीं मिला। ये रिपोर्ट में लिखा हुआ, बल्ला जाने वो तनहा मुलाकात क्यों नहीं कराई गई। इसके अलावा उन्होंने चूँकि खान साहब की जेल में सालगिरह है, पता नहीं यूँ थी, और सालगिरह क्यों नहीं मनाई, मनानी चाहिए थी, साल हो गया है, थोड़ा सा अल्लाह ही हो जाता, और ये जो कल एहतजाज करें इसकी बजाय तो सालगिरह मनानी चाहिए थी कि उन्होंने साल जेल में गुजारा है। अब उनके नज़दीक जो है वो आर्मी चीफ भी ज़हनी मरीज़ है, चीफ जस्टिस भी ज़हनी मरीज़ है, ISI के चीफ भी ज़हनी मरीज़ थे, बाजवा के बारे में भी कहते हैं वो ज़हनी तौर पे हिला हुआ है, डल्टी हैरी भी ज़हनी मरीज़ है, बस एक खान साहब भी ठीक है। वो आपने लतीफ़ा सुना हो ना, वो जो सारे पागल शोर मचा रहे थे, एक कोने में एक शख्स बैठा अखबार पढ़ रहा था, तो विज़िट करने वाले ने पूछा कि भाई ये सारे तो पागल लग रहे हैं, आप मुझे ठीक लग रहे हैं क्योंकि आप अखबार पढ़ रहे हैं। उसने कहा हाँ, मैं इनकी तरफ पागल थोड़ी हूँ, मैं तो हालात हाजरा देख रहा हूँ और मुझे तो ज़बरदस्ती जेल के अंदर बंद किया हुआ है। वो जो शख्स विजिटर था उसने कहा ठीक है, मुझे इजाज़त दें, आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई, तो मैं जा रहा हूँ। उसने कहा छोड़े, आप कैसे जाएंगे, आए बैठे, मैं आपको स्कूटर पर छोड़ता हूँ। तो उसने भी मुँह से वादे निकालनी शुरू कर दी। ये हाल हो गया खान साहब का, उन्हें सारे जो है वो ज़हनी मरीज नज़र आते हैं। तो अडयाला जेल में उन्होंने कहा कि काजी फैसा तुसी के मफाद में PTI को क्रश कर रहा है। काजी फैसा के पास कौन सा ऐसा केस लगा है जो कि PTI को क्रश करने वो चल पड़ा है? ना उसने किसी केस में इमरान खान को सजा सुनाई है, ना उसने किसी केस में PTI को डिस्क्वालीफाई किया। इलेक्शन कमीशन ने डिस्क्वालीफाई किया था, उनके पास अपील लगी हुई थी। अब आज इनके वकला भी गए हुए थे, कल वहाँ पे मुजाहरा कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के सामने कि आइनी तरमीम नामंजूर। तो आइनी तरमीम को चीफ जस्टिस कर रहा है जो सुप्रीम कोर्ट के सामने मुजाहरा करने चले गए, यानी अंदाजा लगाए इनकी ज़हनी हालत क्या है। वो कहते हैं कि चीफ इलेक्शन कमीशनर को पता है कि जिस दिन इलेक्शन फ्रॉड खुला उस पर Article 6 लगेगा। अगर चीफ जस्टिस बेकसूर था तो पिंडी के कमिश्नर के बयान के बाद इसे क्यों नहीं बुलाया? भाई चीफ जस्टिस क्यों बुलाएगा, आपको आदतें पड़ी हुई हैं, उम्रता बंदयाल सास की खुशदामन की फरमाइश और आज खुद नोटिस, तो अब ऐसा थोड़ी है। तो
वो कहते हैं ना, वो दिन सुहाने हुए, इसलिए तो आज कहा गया कि भोले बादशाह गेम ओवर हो गई है और शिकस्त हो गई है, अब उसका ऐलान बल्कि इतराफ करना बाकी, ऐलान तो हो ही चुका है। इसके अलावा एक बड़ी अहम तकरीर हुई है सेक्रेटरी दिफा के अहदे पर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली की। एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने उनका नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसके मुताबिक वो 2 साल और 3 माह के लिए सेक्रेटरी दिफा बना दिए गए हैं। उनकी जो तैनाती है 1 अक्टूबर 2024 से होगी, 31 दिसंबर 2026 तक वो बतौर सेक्रेटरी दिफा काम करेंगे। ज़रा ये कहते हैं कि इनकी रिटायरमेंट थी बतौर लेफ्टिनेंट जनरल, तो उससे पहले ही उन्हें एक अहम अहदा दे दिया गया। तो इससे पहले जो सेक्रेटरी दिफा थे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हमूदुज़्ज़मा, वो अगस्त 2022 में सेक्रेटरी दिफा बनाए गए थे, उनकी जगह पे अब लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अली को लगाया गया है। तो हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल को सेक्रेटरी दिफा तैनात करने का मतलब तो फिर साफ जाहिर है कि हुन बुलाओ। अगली बड़ी खबर इलेक्शन कमीशन के हवाले से, जिसने सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशस्तों पर 8 जजेस के 14 सितंबर के वजाहती हुक्मनामे पर वजाहत मांग ली है, नजरसानी की दरख्वास्त दायर की है और दरख्वास्त दी है सुप्रीम कोर्ट में, और उसमें लिखा है कि अदालती फैसले में तखीर का जिम्मेदार इलेक्शन कमीशन नहीं है। 12 जुलाई के फैसले की वजाहत के लिए 25 जुलाई को दरख्वास्त दायर की और सुप्रीम कोर्ट ने 14 सितंबर को वजाहती ऑर्डर जारी किया है। तहरीके इंसाफ के दस्तावेजात पर अदालत ने इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी नहीं किया, कमीशन से जवाब तलब नहीं किया और इलेक्शन कमीशन की जानिब से दायर वजाहत के बाद पार्लियामेंट ने एक नया कानून बनाया। दरख्वास्त में कहा गया कि अदालत 14 सितंबर के वजाहती हुक्मनामे पर नजरसानी करे, सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशस्तों का फैसला मफरूजों पर मबनी है, सुप्रीम कोर्ट तशरी की आड़ में आइन को दोबारा नहीं लिख सकती। तो इलेक्शन कमीशन वादे तौर पर कह रहा है कि आप ये आइन को राइट नहीं कर सकते। फिर उस दरख्वास्त में लिखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने तफसीली फैसले में अपने 12 जुलाई के अहकाम से इनहराफ किया। तफसीली फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने 41 अरकान को तहरीक इंसाफ तक महदूद कर दिया। आज़ाद अरकान की सियासी जमात में शमूलियत की मियाद 3 दिन है। सुप्रीम कोर्ट ने अरकान को 15 दिन देकर आइन के अल्फाज को तब्दील किया। आज़ाद अरकान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत के बयान खल्फी जमा कराए। अदालती फैसले में बयान हल्फी को नज़रअंदाज किया गया। अगर बैरिस्टर गौहर के सर्टिफिकेट दुरुस्त भी मान लें तो पीटीआई के अरकान की तादाद 39 नहीं बनती। उम्मीदवारों की जानिब से सेक्शन 66 के तहत पार्टी वाबस्तगी के डिक्लेरेशन जमा नहीं कराए गए। रूल्स 94 इंतहाबी निशान वाली सियासी जमात के लिए है। इलेक्शन कमीशन का दरख्वास्त में कहना है कि पीटीआई ने जजेस चैम्बर में दस्तावेजात जमा कराई, वो कभी ओपन कोर्ट में पेश नहीं हुए। तरीके इंसाफ को मखसूस नशस्तों पर रिलीफ नहीं दिया जा सकता। तो इलेक्शन कमीशन ने कैटेगोरिकली सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में अपना फैसला सुना दिया कि वो तरीके इंसाफ को मखसूस नशस्तों का रिलीफ नहीं दे सकते, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने किसी फोरम पर अपने हक का दावा नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट फुल कोर्ट का फैसला है कि दावा ना करने वालों को रिलीफ नहीं दिया जा सकता। इलेक्शन कमीशन ने यह सदा की कि जनाब, जब तक नजरसानी की अपील पर आप फैसला ना करें तब तक इस पर स्टे ऑर्डर दिया जाए। इससे पहले भी नजरसानी की दरख्वास्तें जो है वो 12 जुलाई के फैसले के हवाले से की जा चुकी हैं, लेकिन जो वजाहती ऑर्डर आया उसके बाद उसके हवाले से नजरसानी की नई दरख्वास्त दायर की गई है। इसके अलावा साफ़ी आज़ाद सैयद, जिन्होंने चीफ जस्टिस की जो मुबैना तौर पर एक वीडियो वायरल हुई बेकरी के हवाले से, सबको अब मालूम है कि वो क्या वीडियो है, उसके बारे में कुछ खबरें शेयर की। खबरें तो सबने शेयर की पुलिस ज़राए के हवाले से कि जिस शख्स ने चीफ जस्टिस से बदतमीजी की उस शख्स का ताल्लुक तहरीक लबैक से है, उसका कारकुन है। तो उसके बाद से आज़ाद सैयद कहते हैं कि मुझे मुबैना तौर पर कॉल्स आ रही हैं, धमकी आमेज़ मैसेज भी आ रहे हैं, उनको डायरेक्ट कॉल भी आई हैं, उनको सोशल मीडिया पर भी थ्रेड किया गया है। तो वो ये कहते हैं जो भी उन्हें धमकियां दे रहा है वो तहरीक लबैक का नाम ले रहा है कि तुमने हमारे खिलाफ जो है वो क्यों ये इस केस में नाम लिया हमारा। तो कहते हैं कि अगर मुझे कुछ हुआ तो मैं फिर तहरीक लबैक के जो सरबराह हाफिज साद हुसैन रिजवी उनको जिम्मेदार ठहराऊँगा अगर मुझे कुछ हुआ तो। ये बड़ी गलत बात है। हाफिज साद रिजवी अच्छे आदमी हैं, उनको चाहिए कि जो भी अगर उनकी पार्टी में से कोई ऐसा शख्स कर रहा है हरकत तो उसको रोकें
और अगर उस शख्स का तल्लुक तरीके लबैक से नहीं है जिसने चीफ जस्टिस के हवाले से नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए, तो पार्टी की जानिब से उससे आप ऐलान लातअल्लुकी करें। इसके अलावा इसराइली फौज ने लबनान के दारुलहुकूमत बेरूत के जनूबी टाउन में हिजबुल्ला हेडक्वार्टर को निशाना बनाने का दावा किया है। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली फोर्सेज ने मिज़ाइलों से फजाई हमले किए हैं और एयरपोर्ट रोड पर मखसूस इमारत को निशाना बनाया है। अलबुर्ज इमारत पर 10 मिज़ाइल मारे गए हैं। इसराइली फौज ने दावा किया कि हिजबुल्ला की सेंट्रल कमांड को बमबारी का निशाना बनाया है और बमबारी का जो असल हदफ है वो हिजबुल्ला के सरबराह हसन नसरुल्ला साहब हैं। अरब मीडिया के मुताबिक गुज़श्ता 5 रोज़ में ये इसराइली फ़ौज की बैरूत पर सबसे ताकतवर बमबारी है। इसमें कई इमारतों को नुकसान पहुंचा है, लेकिन ज़रा ये कहते हैं कि इसराइली हमले में हिजबुल्ला के सरबराह हसन नसरुल्ला महफूज हैं। इसराइली मीडिया दावा कर रहा है कि हसन नसरुल्ला ज़ख्मी है, जबकि हिजबुल्ला के ज़रा दावा कर रहा है कि वो बिल्कुल खैरियत से हैं। तो इसके बाद हिजबुल्ला के मुमकिन जवाबी हमले के पेश नज़र इसराइल में सायरन बजा दिए गए हैं, शेल्टर खोल दिए गए हैं, दिफाई शील्डें जो है वो लगा दी गई हैं। तो अब तक के लिए इतना ही, आपसे मुलाकात होती अगले वीलॉग में। अपना गिरदोनों के लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा।